Ritu Samhar, Confluence of Seasons. Ritu Samhar is a poetic work based on the emotions of intense physical lust. This literary work gives an exposure of real beauty and love to the youth who have been born and brought up in a mechanized civilization. This work gives a respite to a mechanized human being from the tensions imposed by market forces. This makes the reader gentle and imaginative and inculcate an interest for art. This creates an aesthetics feeling in the married people and physical lust in them throughout their life. This Indian book is suitable to gift in a friend's wedding. ऋतु क्रम ग्रीष्म 7, वर्षा 37, शरद 67, हेमंत 97, शिशिर 117, वसंत 135। पृष्ठ 7 ग्रीष्म। पृष्ठ 8 1। प्रिय, अब तो गर्मी का मौसम आ गया है। उफ, कितना गर्म हो गया है सूरज। शीतल चांदनी छिटकाने वाला चांद हो, बस यही तबीयत करती है। और गहरे ठंडे जल में तो हर समय पड़े रहने का मन होता है। या फिर इन दिनों सांझ की वेला बड़ी रमणीय होती है और इस मौसम में कामदेव तो जैसे शांत ही पड़ जाता है। प्रचंड सूर्य, स्पृहणीय चंद्रमा, सदा वगाह क्षत वारी संयच्चय, दिनांत रम्योभ्यु प्रशांत मन्मथो, निदाघ काल्यो मुपागतः। प्रिय, the sun burns so furiously these days. One longs for the moon's coolness. One longs for a day-long dip in cool waters. But beloved, the evening are enchanting. Though the love god is without lust, the summer is now here. पृष्ठ 9 2। मन करता है इस मौसम में चंद्रमा की नीली नीली चांदनी से उनिंदी सिर्फ रातें हो और बैठने के लिए किस्म किस्म के फव्वारों से शीतल तल हों। तरह तरह की मणियां आस पास बिखरी पड़ी हों, चंदन का छिड़काव हुआ पड़ा हो तो और मजा है प्रिय। निशाह शशाकः क्षत नील राजयः, क्वचिद् विचित्रं जल यंत्र मंदिरं, मणिप्रकारः सरसं च चंदनम्, शुचः प्रियः यान्ति जनस्य सेव्यताम्। The summer is here, my love. One longs for nights in which to lie awake in the moon's blue light. One longs for fountains spraying everywhere and gems scattered all about. One longs for ground sprinkled with sandal scented water. पृष्ठ 10 3। विलास प्रिय व्यक्तियों को तो इस मौसम में ये चीजें चाहिए, जैसे सुगंध भरे द्रव्यों से महकते महल की छत के नीचे का मनभावन स्थान हुआ और वहीं प्रिया के मुख से निकलने वाली भीनी भीनी सांसों से तरंगित मदिरा हुई। समय हो आधी रात का और साथ में सुंदर सी वीणा के स्वर से मेल खाते कामोद्दीपक गीत गूंजते हों। सुवासितम हमारे तलम मनोहरम, प्रिया मुखोच्छ्वास विकंपितम मधु, सुतंत्री गीतम मदनस्य दीपनम, शुचा निशीथे अनुभवन्ति कामिनः। Lovers, my dearest, yearn for the terraces on such nights in a scented palace where the wine is laced with the beloved's breath and love. Melodies play softly on string instruments far into the night, gently arousing them. पृष्ठ 11 4।
इस ऋतु में स्त्रियां अपने प्रेमियों की कामाग्नि को शांत करने के लिए कुछ भी कसर नहीं उठा रखती। वे रेशमी दुकुल और करघनी के धनी नितंबों कुल्हों पर प्रेमियों को सुलाती है। हार आदि आभूषणों से सजे तथा चंदन चर्चित अपने स्तनों से उन्हें लिपटाती है। नहाने के बाद ठंडे और महकते केशों से उन्हें ढक देती हैं। नितंब बिंबे हैं, सदुकूल मेखले हैं, स्तने हैं, सहारा भरणे हैं, सचंदने हैं, शिरोरुहें स्नान कषाय वासिते हैं। स्त्रियों निदाघम शमयंती कामिनाम। Loving women on such nights sate their lovers by making them lie on their silk-covered thighs. Adorned with gold circlets, they press their lovers on their sandal-smeared breasts. Heavy with garlands, they cover their lovers' faces with freshly washed, cool and fragrant tresses. पृष्ठ 12-5। अलता से लालीदार तलवों वाले और हंसों की आवाज जैसे छनछनाते नुपुरों वाले चरणों से कदम रखती ये नितंबनियां, भारी कुल्हों वाली स्त्रियां प्रेमी जनों के मन को कामुक बनाए देती हैं। नितांत लाक्षा रस राग रंजितैर नितंब नीनाम चरणैः सुनुपूरे। पदे पदे हंस रोतानुकारिभिर जनस्य चित्तम क्रियते समन्मथम। These amply hyped women in love walk lightly on their laksha tinted feet, while the music of their anklets, so much like a swan's mellifluous cry, ignites lust in their lovers. पृष्ठ 13-6। चंदन के लेप में लिपे हिम के समान गोरे गोरे हारों से सजे इन उठे हुए स्तनों तथा सोने की करधनी मेखला में घिरे इन नितंबों को देखकर किसके मन में चाव नहीं भर आता इन्हें पाने का। पयोधराश चंदना पंख चर्चिताः तुषार गौरार्पित हार शेखराः नितंब देशाश्च सहेम मेखलाः। प्रकुर्वते कस्य मनो न सोत्सुकम्। Who can remain unaroused, my dearest, on seeing the firm snow-white breasts of the maidens smeared with sandal paste, decked with garlands? Who can remain unaroused on seeing their hips heavy with gold waist chains? पृष्ठ 14-7। गर्मी के इस मौसम में शरीर के जोड़ों में से पसीना छूटने लगता है, इसलिए ऊंचे ऊंचे स्तनों वाली मदमाती युवतियां मोटे और भारी कपड़ों के बजाय हल्के महीन कपड़े ही पहना करती हैं। समुद्रगत स्वेद चित्तांग संधयो विमुच्य वासांसी गुरुणी सांप्रतम। स्तनेषु तन्वंशुक मुन्नत स्तना निवेशयन्ति प्रमदाः सयौवनाः। These loving women of large firm breasts wear only soft sheer clothing during these scorching summer months to keep their joints from perspiring. पृष्ठ 15-8। इस भीषण गर्मी में कामदेव मानो सो जाता है, इस मारे प्रियतम भी सो ही जाता है। उसे जगाने के लिए जो तरीके प्रेयसी अपनाती है वे यूं हैं। पहले चंदन जल में डूबा पंखा झलती है या फिर साज लेकर मधुर गीत गुनगुनाने लगती है। इस पर भी वो न जगा तो मुक्ताहारों से सजे अपने गोल मटोल स्तनों को प्रियतम की छाती से छुआ देती है। सचंद नाम्बू व्यजनोद भवा निलेह सहार यष्टि स्तन मंडलार्पणे। सवलक्की काकली गीत निस्वनेर विबोध्यते सुप्त इवाद्य मनमथः
the passionate women to arouse their slumbering lovers, fan them with sandal water dipped fans and sing softly on string instruments. They lower their firm and rounded breasts on the lover's chest to rekindle his desire. पृष्ठ 16-9। इन रातों में संगमरमर से सफेद महलों की छत पर सुख की नींद सोई हुई ललनाओं सुंदर युवतियों के मुखड़ों को देखने के लिए चंद्रमा निश्चय ही बड़ा उत्सुक बना रहता है, और जब रात गुजरने का वक्त आता है तो वो शर्मा कर पीला पड़ जाता है। सितेषु हर्मयेषु निशासु योषिताम सुख प्रसुप्तानि मुखानि चंद्रमाः विलोक्य नूनम भृश मुत सुख शिंचरम निशाक्षये याति ह्रियेव पांडुताम। While the ardent women sleep soundly on the terraces of their white marble palaces, the moon watches them keenly. At the thought of separating from them, the moon pales at dawn. पृष्ठ 17-10। परदेश में रहते रहते प्रियाओं के बिछोह की आग में झुलसे मन वाले प्रवासी प्रेमी भला ऐसी धरती को कैसे देख सकते हैं जो इस ग्रीष्म ऋतु में प्रचंड सूर्य के ताप से उबल रही है और असहनीय वायु से उठी धूल के कारण धूसर हो रही है। असहनीय वातोद्धत रेणु मंडला प्रचंड सूर्यातप तापिता मही न शक्यते द्रष्टुमपि प्रवासिभिः प्रिया वियोगानल दग्ध मानसः। The lovers who are in far away places, their hearts scalded with yearning, find unbearable the thought of their homes, broiling under the sun and stung by the hellish dust-laden wind. पृष्ठ 18-11। प्रचंड धूप से तपे हुए ये वनचर पशु जिनके जीभ विकट प्यास के कारण सूखे हुए तालू से चिपक गई है, जल के लिए व्याकुल बने जंगल के उस छोर तक भागते जाते हैं, क्योंकि ये बेचारे उधर नीले क्षितिज को जल ही समझ रहे हैं। मृगा प्रचंडा तप तापिता भ्रंशम तृषा महत्या परिशुष्क तालवः वनांतरे तोय मिति प्रधाविता निरीक्ष्य भिन्नायंजन सन्निभम नभः। The thirsty deer run here and there, their throats parched, their tongue cleaving to their mouths. Mistaking the blue sky for a river, they run to the far end of the forest to quench their thirst. पृष्ठ 19-12। सुचारू चांद से शोभित शामों के समान विलासवती रमणिया अपनी पैनी नजरों और बांकी मुस्कुराहटों से एवं चहल पहल की चटक मटक से इस गर्मी में भी प्रवासियों के मन में सहसा काम जगा ही देती हैं। सभी भ्रमे हैं सस्मत जिह्वा दीक्षितैर विलासवत्यो मन से प्रवासिनाम अनग संदीप नमाशु कुर्वते यथा प्रदोषाः शशि चारुभूषणाः। Even on such hot days, the lusting women like moonlit nights, wearing bright jewels, arouse their distant lovers with slanted looks and teasing smiles. पृष्ठ 20-13। सूर्य की किरणों से अभितप्त तथा रास्ते की गर्म धूल से बुरी तरह झुलसा ये फणियर सांप अपने फन को समेटे मोर के पंखों की छाया में कुंडली मारे हाँफता पड़ा है। गर्मी के मारे ये सांप भी भागना नहीं चाहता और मोर में भी इसे मारने की ताकत नहीं रही। रवैर मयूखैर भीतापितो भ्रंशम वेद्यमानः पथि तप्त पांसुभिः
अवांग्य मुखो जिह्वा गतिः श्वसन मुहुः फणी मयूरस्य तले निषीदति. A serpent dust coated and scorched, his hood dropping from the heat, lies coiled and painting under the fan of a peacock tail. पृष्ठ 21 14. इस प्रचंड गर्मी की वजह से वन के राजा शेर की हालत भी ऐसी ही हो गई कि हाथी पास खड़े हैं पर वो उन्हें मार नहीं सकता. गर्मी के मारे उसका बल जाता रहा है. विकट प्यास से व्याकुल होकर वो मुंह खोले हाँफ रहा है. प्यासी जुबान से अपने नथुने कभी कभी चाट लेता है. ऐसा करने से उसके सिर की जटाएं हिलने लगती हैं. तृषा महत्या हत विक्रमोद्यम श्व समूहुदर विदारितानन न हन्त्य दूरे अपि गजान मृगेश्वरो विलोल जीवाश्चलिताग्र केसर. द किंग ऑफ द फॉरेस्ट, द लॉइन टू लाइज पैसिव, though a herd of elephants is passing close by. He has no strength to attack them. His mouth parched, he pant from the intense heat. When he licks his nostrils with his thirsty tongue, his mane sways on his head. पृष्ठ 22-15. सूर्य की तपन से व्याकुल प्यास के कारण जिनके कंठ सूख गए हैं और जो मुंह से लार टपका रहे हैं, ऐसे ये पानी की खोज में भटकते फिरते हाथी भी शेर के पास से गुजरकर भी उससे डरते नहीं. विशुष्क कंठोद्गत सीकराम भसो गभस्ते भेर्भानुमतो अनुतापिताः. प्रवृद्ध तश्नोपहता जलार्थिनो न दन्तिनः केसरणियोऽपि बिभ्यति. The elephants too, in agony with thirst, foaming at the mouth in search of water, are unmindful of the loin presence. पृष्ठ 23-16. यज्ञ की अग्नि जैसी प्रचंड सूर्य की किरणों से जिनके शरीर और चित्त शिथिल पड़ गए हैं, ऐसे ये मोर अपने नीचे पड़े हुए कुंडली में मुंह डाले शत्रु सर्प को बचाए इसके कि मारे खामोश ही खड़े हैं. हुताग्नि कल्प है सवितुर्ग भस्ती भी, कलापिन कलांत शरीर चेतस, नभोगिनम धन्यत समीप वर्तिनम, कलाप चक्रेषु निवेशिताननम. The peacock's energy is shaped by the sun burning, fierce like a ritual fire. He does not attack his enemy, the serpent laying coiled under its feathers. पृष्ठ 24-17. सूर्य की भीषण तपिश से बेचैन सूअरों के समूह नागर मोथा घास से भरे हुए सूख गए कीचड़ वाले तालाब को अपनी चौड़ी चौड़ी थूथनों से खोदते खोदते धरती में घुस जाना चाहते हैं. सभद्र मुस्तम परिशुष्क कर्दम सर खन्ना यात पोत्र मंडलः रवैर मयू खैर भेतापितो भ्रंशम वराहयुथो विशतीव भूतलम. Demented by the day's heat, the flock of boars scratch the swamp grass filled dried pond with their snouts, as if to hold up inside the earth itself. पृष्ठ 25-18. भीषण सूर्य की तेज किरणों से तलैया का किचकिचा जल उबलने की सी हालत में हो गया है. इसलिए एक अकुलाया हुआ मेंढक इस तलैया से फुदक कर बाहर आ गया है और तट पर बैठे फणियर की फणछाया में आराम फरमा रहा है. वस्वता तीक्ष्ण तराम शुमालिना स्पंक तोया तसर्सो अभितापितः उत्प्लुत्य भेगस्त्रिश तस्य भोगिनः फणात् पत्रस्य तले निषीदति. The muddy water of the pond, scalding under the sun,
makes a frog leap up to sit under the parasol hood of a cobra. पृष्ठ 26-19। पन मिटाने आए हुए हाथियों ने आपस की रगड़ धगड़ में उगे हुए कमल नालों को अस्त व्यस्त कर डाला है। मछलियां मथ डाली हैं, कीचड़ भी उलट आया है और डर के मारे सारस उड़ भागे हैं। समुद्र धृता शेष मृणाल जलांकम विपन्न मीनम द्रुतभीत सारसम परस्परोत्पीड़न सहते गर्जे कृतम सर सांद्र विमद्र कर्दमम। The elephants, in an effort to cool themselves, have crushed the lotus stalks and killed the fish. The spattered slush has made the cranes fly away in fright. पृष्ठ 27-20। सूर्य के प्रकाश में चमचमाती मणि से मंडित एक सांप अपनी दोनों चपल जुबानों से हवा को चाट रहा है। प्यासा है बेचारा, धूप की तपन और जहर की झुलसन से आक्रांत है, इसीलिए पास बैठे हुए मेंढकों पर आक्रमण नहीं कर सकता। रवि प्रबोध भिन्न शिरोमणि प्रभो विलोल जिह्वा द्वय लीढ़ मारुतः विषाग्नि सूर्यतप तापित फणि नहन्ति मंडूक कुलम त्रिशाकूल। A serpent with his crashed jewel, flashing in the sun, licks the air with his slithering forked tongue. Thirsty and burning by the compounded heat of the sun and his own venom, he does not assault the assembly of frogs near him. पृष्ठ 28-21। देखो तो इन भैंसों को, इनके मुंह के जबड़े झागदार और लार भरे हो रहे हैं। कभी अपनी लाल जबान बाहर निकालती हैं और कभी ऊंचा मुंह करके कुछ देखने लगती हैं। प्यास से ये भी बेचैन हैं, इसीलिए पहाड़ों की खाइयों से निकलकर पानी की तरफ लपकी जा रही हैं। सफेन लालावृत वक्त्र संपुटम वेनी श्रितालोहित जिह्वा मुन्मुखम त्रिशाकूलम निसृत मद्रि गृहव्राद अवेक्ष्यमाणम महिषी कुलम जलम। And look at these thirsty cattle, their jaws frothing and full of cud. They emerge from the caves to look for water. Their red tongues hang as they raise their heads, sniffing for water. पृष्ठ 29-22। इस ऋतु में तो वन प्रदेश भयानक हो गए हैं, क्योंकि जंगल की भीषण आग से वृक्षों की हरियाली नष्ट हो गई है। वहां तो प्रचंड पवन के वेग से सूखे पत्ते उड़ते नजर आते हैं। सूरज ने अपने ताप से तालाबों को सुखा दिया है। चारों ओर आतंक सा छाया रहता है। अटुतर दव दाहोच्चुष्क सस्य प्ररोहा पुरुष पवन वेगोत क्षिप्त संशुष्क पर्ण दिनकर परिताप क्षीण तोया समन्ताद भय मुच्चे विरक्ष्यमाणा वनांता। द फॉरेस्ट फायर्स हैव चार्ड द लैंड, द बर्न्ड लीव्स आर स्कैटर्ड फार बाय द fierce wind. The force of the sun has dried all water in the ponds. The devastated forest range presents an awesome sight. पृष्ठ 30-23। बिना पत्तों वाली टहनियों पर बैठे पक्षी गण सांसते नजर आते हैं। सुस्त पड़े वानरों के झुंड भी पहाड़ियों की झाड़ियों की तरफ चले जा रहे हैं। प्यासे चमड़ी मृग पानी की खोज में इधर उधर घूम रहे हैं और वृक देह वाले अष्टपदी जीव एक कुएं से पानी अपने अंदर गटका रहे हैं। श्वसिति विहग वर्ग शीर्ण पर्ण द्रुमस्थ कपि कुल मुपियाति कलांत मद्रे निर्कुंजम भ्रमति गव्ययूथ
सर्वतस्तोयमिच्छन् चरभ कुलमञ्जिहाम् प्रौद्ध रत्यम्बु कूपात्. Birds seem to be panting for breath on leafless trees. The listless monkeys seek shelter under overgrown bushes. A troop of antelopes is rushing here and there looking for water. The eight-legged contumacious sharps, forgetting their pranks, are gulping water at the well. पृष्ठ 31-24. खिले हुए लाल फूल के समान अथवा स्वच्छ सिंदूर की आभा का भ्रम पैदा करने वाली तथा हवा के वेग से और अधिक धधकती हुई जंगल की ये लपलपाती आग तटवर्ती वृक्षों और लताओं की फुनगियों से लिपट लिपट भूभागों को झुलसाने लगी है. विकच नव कुसुम्भ स्वच्छ सिंदूर भासा प्रबल पवन वेगोद्भूत वेगेन तूर्णम. तट विटप लता ग्रालिग्न व्याकुलेन दिशि दिशि परिदग्धा भूमय पावकेन. The burning forest fire creates an illusion of a bright red safflower or fresh vermilion. Fanned by the swift wind, the fire, longing to lick the tree tops and vines, has burned them, thus scorching the earth all around. पृष्ठ 32-25. एक किनारे से उठी हुई ये जंगल की आग हवा से बढ़ावा पाकर पहाड़ों के दर्रों में उगे हुए सूखे बांसों तक पहुंचती जाती है और उन्हें चटकाती जाती है. इससे पैदा हुई चटक पटक आवाज दिशाओं में फैल जाती है. इस बीच अनेक वनचर भुने जा रहे हैं. ये आग घास फूस को लपेटती बढ़ी ही जा रही है. ज्वलती पवन वृद्ध पर्वतानां दरेषु स्फुटति पटु निनादे शुष्क वंशस्थलीषु प्रसरति तृणमध्ये लब्ध वृद्धि क्षणेन गलप्यति मृगवर्गं प्रांत लग्नो दवाग्नि. The forest fire made more fierce by the swift wind has reached the valley. The bamboo thicket catching fire resounds with the crackling stalk. The jungle creatures burn and the grasses too are burned in the fires as it rages forward. पृष्ठ 33-26. इस सारे वन प्रांत में पवन के झकोरों से भड़क कर यह जंगली आग सेमल के पेड़ों की खोखलों में घुसकर जब चमकती है तो वो स्थल सोने की खान सा दिखाई पड़ता है और पेड़ों की टहनियों में उगे पत्तों को भूनती हुई ये आग पेड़ों की ऊंचाइयों को चूमती चली जाती है. बहुतर इव जात शाल्म लीनाम वनेषु स्फुरति कनकगौर कोटरेषु द्रुमाणाम परिणत दल शाखा नुत्पत्त नत प्रांशु वृक्षान भ्रमति पवनदूत सर्वतो अग्नि व्रणान्ते. Made unruly by the wind, the forest fire entering the silk cotton grove burns in the trees, hollow like burnished gold, singeing leaves on all the branches. It marches forward, burning even the tall trees. पृष्ठ 34-27. हाथी चमड़े मृग और शेर जिनके शरीर जंगली आग ने झुलसा डाले हैं आपस के वैर भाव को भूलकर मित्र की भांति इकट्ठे होकर उस जलती हुई घास वाली भूमि को छोड़कर अपनी अपनी आराम गाह से निकल भाग फैले रेतीले तट वाली नदी में घुस जाते हैं. गज गवय मृगेंद्रा वहिन संतप्त देहा सुहृद एव समेता द्वंद्व भावम विहाय
हुत्वः परिखेदादाशु निर्गत्य कक्षात् विपुल पुलीन देशां निम्नगां संविशन्ति। Elephants, antelopes, and lions, scourged by the fire, forget their enmity and rush out from the burning land. They gallop together like friends to enter the safety on the sandy river bed. पृष्ठ 35-28। ऐसी भयावह गर्मी की ऋतु में जिसमें कि कमल फूलों से सुगंधित जल में नहाना सुखदायी होता है और जिसमें कि चंद्र किरणों का हार सुहाता है, हम आपके कल्याण के लिए कामना करते हैं कि ये ऋतु आपकी ऐसी गुजरे कि रात को जब आप अपने घर की छत पर सुख से लेटे हों तो आप कामनियों रमणियों से घिरे हों और ललित गीतों का तराना छिड़ा हुआ हो। कमल वन चितांबु पाटला मोद रम्य सुख सलील निषेक सेव्य चंद्रांशु हार व्रजतु तव निदाघ कामिनी भी समेतो निशि सुललित गीते हर्म्य पृष्ठे सुखेन। In this fierce summer season, it is pleasant to bathe in lotus-scented water. The moon beams and pearl necklace please. At night, may this season keep you all surrounded by love-happy women while melodious song play nearby when you lie in bed at night on your moonlit terraces. पृष्ठ 36। ये पृष्ठ खाली है। पृष्ठ 37। वर्षा। पृष्ठ 38। एक लोकप्रिय जल कणों से लबालब बादल रूपी मस्त हाथी पर चढ़कर बिजली सी झड़ियों को फहराते और नगाड़े को गड़गड़ाता हुआ ये कामी जनों का प्यारा वर्षाकाल राजाओं जैसे ठाट बाट में इठलाता चला आ रहा है। ससी कराम्भोधर मत कुयंजर तड़ित पता कोयशनी शब्द मर्दल समागतो राजव दुधत द्युतीर घनागम कामीजन प्रेयः प्रिये। Look, my love, the royal rainy season, so dear to lovers has arrived. Riding cloud elephants drunk on raindrops, beating drums of thunder, flashing flags of lightning. पृष्ठ 39। 2 कहीं बहुत ही गहरे नीले कमल के पत्तों जैसे तो कहीं पिसे हुए सुरमे के ढेर तुल्य और कहीं कहीं गर्भिणी स्त्रियों के स्तनों जैसी आकृति वाले इन बादलों ने आसमान को चारों तरफ से घेरना शुरू कर दिया है। नितांत नीलोत्पल पत्र कातिम भी क्वचित प्रभिन्नायंजन राशि सन्निभे क्वचित सगर्भ प्रमदा स्तन प्रभे समाचितम व्योम घने समन्ततः। Some clouds dark like blue lotus leaves, some like freshly powdered collyrium and some golden like the plump breasts on an expectant woman are beginning to fill the sky. पृष्ठ 40। 3 प्यास से आकुल पपीहे पीयू पीयू रटकर जिनसे पानी की मांग कर रहे हैं, ऐसे ये मूसलाधार बरसने वाले जलभार से झुके झुके बादल कानों को सुहाने वाले मंद मंद गर्जना करते चले आ रहे हैं। तृषा कोले शचातक पक्षिणाम कुले प्रया चितास तोय भरा वलंबिना प्रयांति मंदम बहुधार वर्षिणो म्लाहका श्रोत्र मनोहर स्वना। While thirsty caticus clamor from rain, and the rain is ready to pour down the clouds, so heavy with water, trumpet melodiously in the sky. पृष्ठ 41। 4
नगाड़े के समान बड़बड़ाने वाले इन जलधरों बादलों ने बिजली की सी डोर वाले इंद्रधनुष को धारण कर रखा है, और जब ये तीखी धारा रूप उग्र बाणों को छोड़ते हैं तब प्रवास के कारण घर से बिछुड़े मनुष्यों के हृदय विदीर्ण हो जाते हैं। ब्लाह काश्चाशनी शब्द मर्दला सुरेंद्र चापम दधतस्ति हृदगुणम सुतीक्ष्ण धारा पतनोग्र सायके स्तुदन्ति चेत प्रसभम प्रवासिनाम। The hearts of lovers who are away from home and pierced deeply by these thundering clouds, when they release shower arrows from their stung bows of lightning bright with rainbows। पृष्ठ 42 5। छिटकी हुई नील मणियों जैसे रंगीले चमकीले घास के अंकुरों से व्याप्त ऊपर को उठे हुए कदली दलों, केले के पत्तों से लदी और इंद्रगोप नामक मखमली कीटों से भरी हुई पृथ्वी ऐसी वीरांगना वैश्या के समान शोभायमान है, जिसने कि सफेद रत्नों के अलावा दूसरे रंग के रत्नाभरण भी धारण कर रखे हों। प्रभिन्न वैदूर्य निभस्त्र नक्कूरे समाचिता प्रोत्थित कंदली दलय विभाति शुक्लेतर रत्नभूषिता परांग्य नेव क्षितिरिंद्र गोपके। The earth now resplendent with blades of blue grass, wearing uplifted kindly leaves, and swarming with velvety Indragopkas, seem like a lady of leisure who has layered herself with gems of every color except white। पृष्ठ 43 6। हमेशा ही मनभावने दिखाई देने वाले मोरों के ये झुंड, जो मेघों की गर्जना सुनकर उत्साहित हो उठते हैं और अपने बहुरंगी पंखों को उघाड़ देते हैं, आज तो अपने मोरनियों का चटपट आलिंगन और चुंबन पाने को अकुलाकर नाचने लगे हैं। सदा मनोज्ञम स्वम्न दुत्सवो उत्सुकम विकीर्ण विस्तीर्ण कलापि शोभितम ससंभ्रमालिंगन चुंबनाकुलम प्रवृत्त नृत्यम कूलमद्यम बहिर्णाम। The ever enchanting peacocks, so eager to flutter this plumage, upon hearing the clouds roar, beside themselves with lust, are now dancing. They can't wait to embrace and kiss their beloved peahens। पृष्ठ 44 7। ये नदियां वर्षा से मटियाले जल की उद्धत तरंगों से दोनों किनारों के पेड़ों को उखाड़ती गिराती हुई बेतहाशा समुद्र की ओर यूं बढ़ी जा रही हैं, जैसे कामातुर औरतें अपने प्रेमी के पास निसंकोच दौड़ी चली जाती हैं। निपातयन्तय परितष्टत द्रुमान प्रवृद्ध वैगे सलीले निर्मले स्त्रियः सुदुष्टा इव जाति विभ्रमा प्रयान्ति नद्यस्त्वरितं पयोनिधिं। Just as love smitten maidens run toward their lovers, shedding shame, rivers now run want only to meet the sea, swollen with the muddy water of rain, they uproot trees on their banks। पृष्ठ 45 8। हिरनियों के मुख से कुतरे जाकर भी सुंदर दिखने वाली हरी हरी घास के अंखोए और पेड़ों की फुनगियों के कोमल चिकने पत्ते विंध्याचल के जंगलों के भूषण सरीखे लगते हैं। ऐसे सजे धजे जंगल जनमानसों का हरण कर लेते हैं। तृणोत्करे रुद्गत कोमलांग कुरे शिचतानि नीलहरिणी मुखक्षते वनानि वैन्ध्यानि हरन्ति मानसं विभूषितान् युद्धगत पल्लवैर्द्रुमे। The grass blades, though chewed by deer, look lovely still, and lovely the new soft leaves
on trees' top. Together they seem like ornaments to these Vindhya forests. पृष्ठ 46 9. चपल और कमल पाखुड़ी के समान विशाल आँखों से सुशोभित मुख वाले डरपोक तबीयत के हिरणों से भरे भरे ये रेतीले वन प्रांत प्रेमियों के हृदयों में उत्सुकता एवं उत्साह भर देते हैं। विलोल नेत्रोपल, शोभितान नैर, मृगय, समन्ता दुपजात साधवसे, समाचिता सैकतीनी वनस्थली, समुत सुक्तवम प्रकृति चेतस. These sandy wooded lands and glades, full of timid but frisky-eyed gazelles, kindly quick lust in lovers. पृष्ठ 47 10. ऊंचा ऊंचा गरजने वाले घने काले बादलों के कारण और भी ज्यादा गहरी अंधेरी रातों में अपने प्रियतमों के पास आने जाने वाली कामवती अभिसारिकाएं बीच बीच में चमक उठने वाली बिजली की रोशनी से रास्ता देख लेती हैं। अभिक्षण मुच्चय ध्वर्णता पयोमुचा घनाद कारीकृत चर्वरीष्वपि तड़ित प्रभा दर्शित मार्ग भूमयः प्रयान्ति रागाद विसारिका स्त्रियः. द लव torn women, rushing toward their lovers on dark nights, made darker by clouds, are able to keep course when lightning flashes on the path. पृष्ठ 48 11. बादलों की भयकारी गड़गड़ाहट को सुनकर और आंखें चौंधिया देने वाली बिजली को देखकर बेचारी रमणियां बेहद डर जाती हैं और डर की मारी वे अपने प्रेमियों की किसी अपराध पर उनसे रूठी होकर भी सोते समय स्वयं ही उनसे जा लिपटती हैं. पयोधरे भ्रीम गभीर निस्वने स्तड़ित भरु द्वेजित चेतसो भृशम कृताप राधानपि योषित प्रियान परिष्वजयन्ते शयने निरंतरम. Frightened by the clouds deep roar and the blinding lightning, the yearning women forgive their unfaithful lovers and cling to them in bed at night. पृष्ठ 49 12. वे स्त्रियां जिनके प्रेमी परदेश में हैं इस सुंदर ऋतु में निराश खड़ी खड़ी अपनी कमली नैनों से नीर बहा रही हैं. आंसू जल से बिंब फल सरीखे उनके कोमल अधर पल्लव भीग भीग जाते हैं. इस मौसम में प्रेमी के मिलने की आस नहीं रही, इसलिए वे हार आदि आभूषण और इत्र आदि अनुलेप को भी त्यागे बैठी हैं. विलोचने दीवर वारी बिंदुभिर निषिक्त बिंबाधर चारु पल्लवा निरस्त माल्याभरणा नुलेपना स्थिता निराशा प्रमदा प्रवासिनाम. The lotus eyes, however, of those women whose lovers are away from home, brim with tears, soaking theirs. Ripened red berry lips, soft as new tune-scent leaves. These women discard their ornaments, garlands and perfumes having no use for them. पृष्ठ 50 13. छोटे छोटे कीड़ों धूली और तिनकों से युक्त मैले कुचैले बरसाती पानी की धार को सांप की तरह टेढ़ा मेढ़ा बहता आता देखकर बेचारे मेंढक सांप के भ्रम से आतंकित हुए निश्चल बैठे हैं. विपांडुरम कीट रज श्रिताणवंतिम भुजंग वध्रक गति प्रसर्पितम ससाध्य सैभेर्ग कुलय निरीक्षितम प्रयाति निम्नाभिमुखम नवोदकम. Frogs petrified sit still as they watch dirty rain water brimming with insects and twigs rushing toward them like a serpent. पृष्ठ 51 14. कर्ण मधु
गूं गूं करने वाले रसलोभी भंवरों ने जब कमल नाल को पत्र पुष्प से रहित देखा तो उन्हें छोड़कर नाचते हुए मोरों के नील परों पर वे बेवकूफ इस आशय से गिर रहे हैं कि जैसे वे पंख न हों, नए खिले नील कमल हों। विपत्र पुष्पाम नलिनी समुत्सुका विहाय भृंगा श्रुतिहारी निस्वना पतन्ति मूढ़ा शिखिनां प्रनृत्यतां कलाप चक्रेषु नवोत्पलाशया। The humming black bees, lusting for nectar, abandon the lotus stalk. Now shorn of leaf and blossom, they go greedily round the fluttering feathers of the dancing peacock, mistaking them for newly opened blue lotus. पृष्ठ 52-15। नए नए बादलों की बार बार की गर्जना को सुनकर जंगली हाथी मतवाले हो जाते हैं। तब उनके गंड स्थलों से बहते मद को चूसने के इच्छुक भंवरे उन पर मंडराते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे वे हाथियों के कपोल न हुए, विमल नील कमल ही हुए। वन द्वीपानाम नववारिद स्वनैर मदान्वितानाम ध्वनताम मुहुर्मुहुरु कपोल देशा विमलोत्पल प्रभा सभृगम यूथे मर्द वारिभिषिच्यता। Upon hearing the clouds thunder, elephants trumped drunkenly. Black bees swarming on their oozing temples make their chicks seem like fresh new blue lotus. पृष्ठ 53-16। ऐसे पहाड़ भी किसके मन को मोह नहीं लेते होंगे जिनके शिखरों को श्वेत कमल की सी आभा वाले उजले बादल चूम चूम रहे हों, सैकड़ों झरने झरझर रहे हों और आसपास मोर नाच नाच रहे हों। तिसोत्पला भाम्बुद चुंबितोत्पला समाचिता प्रसत्रवणे समन्तता प्रवृत्त नृत्ये शिखिभिः समाकुला समुत्सुक्तवं जनयन्ति भूधरा। The mountain ranges kissed by the light, lotus-colored clouds spread by hundreds of waterfalls, and teeming with dancing peacocks fill the heart with unbearable longing. पृष्ठ 54-17। कदम्ब साल अर्जुन केतकी नामक वृक्षों से भरपूर जंगलों को हहराती हुई जल की नन्ही नन्ही कणिकाओं में घुल मिलकर ठंडी ठंडी तथा फूलों की गंध से महकती हवाएं किसके मन को कसमसा नहीं देती। कदम्ब सर्जाजुन केतकी वनम विकंप यसतंकु सुमाधिवासिता ससीकराम बोधर संग शीतल समीरण कम न करोति सोत्सुकम। The blossom perfumed, moonbeam cooled and rain moist breeze passing through Kadamba, Sarja, Arjuna and Ketaki thickets makes one long for love. पृष्ठ 55-18। मोटे मोटे नितंबों तक लटके लंबे बालों से, कानों पर संजोए गए फूलों की महक से और उन स्तनों से जिन पर हार लदे हैं और उन मुखार विंदों से जो मद्यपान के कारण सुवासित हैं, रमणियां कमीजनों में और अधिक वासना संचार कर रही हैं। शिरो रूहें श्रोणी तटावलंबी भी कृता वतंसय कुसुमे सुगंधि भी स्तने सहारे वर्धने सुसी धुम्भी स्त्रियो रतिम कामिनाम। द लव eager women by their long waist length hair, their flowers tugged ears, their breasts covered with garlands and their wine-laced breath, trigger fierce passion in their lovers. पृष्ठ 56-19। नदियां कल कल करती बह रही हैं, बादल झमाझम बरस रहे हैं, मदमस्त हाथी चिंघाड़ रहे हैं, वन के हरे भरे इलाके चमक उठे हैं,
विरही प्रेमी अपनी प्रेयसियों के ध्यान में मगन हैं। मोर नाच रहे हैं, किंतु बंदर बारिश से बचने के लिए झुरमुटों में जा छिपे हैं। वहंती वर्षंती नदंती भांति वयायंती नृत्यंती समाश्रयंती नद्यो घना मत गजा वनांता प्रिया विहीना शिखिन प्लवंग्या। In this rainy season, rivers overflow, rain pours tipsy elephants trumpet, jungles grow green, women separated from their lovers, cry, peacocks dance and monkeys sneak away to caves। पृष्ठ 57-20। बिजली की डोरी वाले इंद्रधनुष को धारण किए हुए जलभार से न्याराए हुए मेघ तथा मेखला, मणियां और कुंडल धारण किए उजली ललनाएं दोनों एक साथ परदेश में रह रहे विरहियों के चित्त चुरा लेते हैं। तड़िलता शक्र धनुर्विभूषिताम पयोधरा स्तयो भरावलंबिन स्त्रियश्च कांची मणि कुंडलोज्ज्वला हरन्ति चेतो युगपत् प्रवासिनाम। Men who are away from home toss with desire when they see rain, heavy clouds strung with rainbows, and see women wearing gem-studded waistbands, their earrings so alluring। पृष्ठ 58-21। वर्षा के इस मौसम में सुंदरियां अपने केश पाशों में कदम्ब, नवकेसर और केतकी के फूल फांस लेती हैं तथा कानों के लिए ककुभ वृक्ष की मंजरियों से मनमर्जी के आभूषण बनाकर पहन लेती हैं। माला कदम्ब नवकेसर केतकीभिर आयोजिता शिरसि बिभ्रति योषितोध्य कर्णातरेषु कुकुभ द्रोम मंजरीभिर इच्छानुकूल रचितान नव तन संकाशच। In this season, women adorn their hair with kadamba blossom and new kesara. They tie ketaki flowers in hair and create earring out of kukubha sprays। पृष्ठ 59-22। अपने छरहरे शरीर को कारे अगरू और चंदन से सुवासित करके तथा सिर के बालों में सुरभित सुमनों की गुच्छियां डालकर बैठी नारियां बादलों की सचेत गर्जना को सुनकर घर के बड़ों के कक्ष से तत्क्षण निकल जाती हैं और सांझ होते न होते रमण योगी शयन कक्ष में घुस जाती हैं। कालागुर प्रचुर चंदन चर्चितांग्य पुष्पा वतंस सुरभिकृत केशपाशाः श्रुत्वा ध्वनिं जलमुञ्चां त्वरितं प्रदोषे। शय्यागृहं गुरु गृहात् प्रविशन्ति नार्यः। Their bodies rubbed with black alloy and sandal paste, their hair braided with flowers, the supple amours. Women alerted by the clouds rumble quietly move out of the family quarters and enter their own bed chambers where love awaits them। पृष्ठ 60-23। वियोग में व्याकुल बनी हुई पथिक जनों की वधुएं हवा के मंद मंद झकझोरों से झुलाए गए कमल के पत्तों के समान नीले नीले उठते तो कभी जलभार से झुकते इंद्रधनुषी जलद बादलों से अपना चित्त चुरवा बैठी हैं। कुवलय दल नीले रुन तैस तोय नम्रैर मृदु पवन विधुतैर मंद मंदम चलधिभः अप्रहतमेव चतस्तो यदे सेन्द्र चापैः पथिक जन वधूनां द्वदियोगाकुलानां। द लव लॉर्न wives whose lovers are away are pained when they watch the low rain laden clouds shot with rainbows swaying gently the gentle breeze like blue lotus petals। पृष्ठ 61-24। चारों ओर फैला हुआ जंगल का ये प्रदेश खिले फूले कदम्ब वृक्षों से मानो अपनी प्रसन्नता प्रकट कर रहा है। हवा से झूलती हुई शाखाएं मानो जंगल के नृत्य
मुद्रा में उठी बाहें हैं। केतकी फूलों की विकसन मानो जंगल की हंसी है। कारण इसमें ये है कि ये जंगल वर्षा के नए जल को पाकर ताप विहीन हो गया है। मुदित इव कदम्बे जार्थ पुष्पे समन्तात पवन चलित शाखे शाखे भिरनृत्य तीव हसितमेव विद्धते सूचिभि केतकी नाम नव सलील निशैक छिन्न तापोवनांत। द ब्लॉसमिंग kadamba trees, the swaying branches in rhythmic dance, and the laughter-short Ketaki flowers all vouch for the forest's happiness, now cooled by new rain. पृष्ठ 62-25। ये वर्षाकाल किसी प्रेमी सा ही लग रहा है, जैसे कोई अपनी प्रेयसी को प्रसन्न करने को उसके लिए तरह तरह के आभूषण बनवाता है। उसी प्रकार ये वर्षाकाल भी अपनी अज्ञात प्रेयसी के गले में धारण करने योग्य पूर्ण विकसित मालती के फूलों वाली मौलसिरी की माला गूंथ रहा है और जूही की अधखिली कलियों तथा नव विकसित कदम्ब फूलों से कर्णफूल रच रहा है। शीर्षी बकुल मालाम मालती भी समेताम विकसित नव पुष्पैर यूथिका कुड़ मलैश्च विकच नव कदम्बे कर्णपूरम वधूनाम रचयति जलदौघ कांतवत्काल ऐश। द रेनी सीजन लाइक अ लवर सीम्स टू बी अरेंजिंग ornaments for its mysterious beloved. It has woven malti and mulberry flowers into garlands. It has created earring out of यूथिका बर्ड्स एंड कदम्बा ब्लॉसम। पृष्ठ 63-26। इस ऋतु में स्त्रियां अपने सुंदर नुकीले स्तनों पर हार लटका लेती हैं तथा अपने मटक्कू नितंबों पर महीन उजला वस्त्र धारण करती हैं। पेट पर पड़ने वाली त्रिवली पर जब कभी वर्षा की बूंदें पड़ जाती हैं तो उसके सिहरन से वहां के नन्हे नन्हे रोम अंचित हो आते हैं। दधति वर कुचाग्रे रून तेहार यंशित प्रतनु सित दुकुलान्या यते श्रोणी बिंबे। नव जल कण से कादु दगताम रोम रजी ललित वली विभर्गे मर्ध्य देशेश्च नार्यः। ड्यूरिंग दिस सीजन women wear pearl strings on their pointed breasts, on their tight curving nitimba. They drape light material dyed in soft shades. Whenever small rain falls on their exposed navels, the fine hair round them rise from involuntary shiver. पृष्ठ 64-27। वर्षा की झींसी से अत्यंत शीतल ये पवन फूलों भरे नतशिख वृक्षों को झुमाता हुआ केतकी कुसुमों के पराग को लेकर जब उड़ता है तब साथ ही साथ प्रेमियों के दिलों को भी चुराए लिए जाता है। नव जल कण संगा चितता मादधान कुसुम भर नतानाम लासक पादपानाम जनित रुचिर गंधा केतकी नाम रजो भी परिहरति नभ स्वान प्रोषितानाम मनांसी। दिस रेन laden cool breeze fragrant with ketaki blossom fleeting through trees bent with the weight of flowers maidens with desire the lovers who are separated from their beloveds। पृष्ठ 65-28। क्योंकि यही विंध्य पर्वत जल भार से झुके हुए बादलों को सहारा देता है, इसी उपकार के बदले में ये बादल भी गर्मी के आग्नेय शोलों से झुलसी इस पर्वत पांत को आह्लादित करते हैं, इसकी तपन को अपनी जल फुहियों से बुझा बुझाकर। जल भरन मिता नामा श्रायो अस्माक मुचैर अयमिति जल सैकेस्तोए दास्तोए नम्रा अतिशय पारशा भेग्रीष्म वहले सिखा भी समुपजनित तापम ह्राद्यन्तीव विन्ध्यम। द क्लाउड्स रेन डाउन ऑन द विंध्या mountain range grateful that it stemmed them when they were too full of water. Having rained, they now soothe the valley scorched by the summer forest fires.
पृष्ठ 66 29। बहुविध गुणों से युक्त कामुक स्त्रियों के चित्त को चुराने वाला, पेड़ पौधों और लताओं का सच्चा बंधु तथा प्राणी मात्र का प्राण, ये बरसाती मौसम आपके हित में सभी इच्छाओं को पूरा करे। बहुगुण रमणीय कामिनी चित्तहारी तरो विटप लतानां बांधवो निर्विकारः जलद समय ऐश प्रणीनां प्राणभूतो देशतु तव हितानि प्रायशो वांछितानि। May this rainy season, so rich in its varied bounty, so pleasing to passionate women, so much a true friend to all the trees and vines, a giver of life to all living creatures, give you all that your heart yearns for। पृष्ठ 67। शरद। पृष्ठ 68। 1। प्रिय, देखो ये कैसी है शरद ऋतु। खिले हुए कास के फूल मानो इसके वस्त्र हैं, और ये जो उन्मत्त हंसों का कलरव है वो इसके नुपुरों की झंकार ही तो है। पके हुए धान के खेत मानो शरद कामिनी का शरीर है। ऐसी सुंदर और खिले कमलों वाली मनोरम नई दुल्हन जैसी ये शरद ऋतु लो आ गई। काशान शुका विकच पद्म मनोज्ञ वक्त्रा सोन्माद हंस रवनुपुर नादरम्या आपक्व शाली रुचिरा नत गात्र यष्टि प्राप्ता शरण्यव वोधीरव रूपरम्या। My love, the gentle autumn, so much like a bride with kawa flowers for its robe, the call of swans, its ankle bells, the ripened paddy field its body, is here with its lotus face। पृष्ठ 69 2। अब तो कास के फूलों ने धरती को, चंद्रमा ने रातों को, हंसों ने नदियों के जल को, कुमुदों ने तालाबों को, ढेर फूलों के भार से झुके हुए सप्तपर्णी के वृक्षों ने वन प्रांतों को, और मालती के फूलों ने बागों को अपनी उज्ज्वलता से सफेद कर डाला है। काशेर मही शिशिर दिधितिना रजन्यो हंसेर जुलानी सरिताम कुमुदे सरांसी सप्त छदे कुसुमभार नतैर्व नान्ता शुक्ली कृतान्यु पव नानी च मालती भी। In this season the cow flowers brighten the ground with their whiteness, the moon brighten the night with its beams, the lotus brightens the ponds with its paleness, the saptaparni trees brighten the forests with their blossom, and malti flowers brighten the gardens all around us। पृष्ठ 70 3। आज नदियां भी मदमस्त कामनियों के समान मंद मंद चल रही हैं। कामनियां कमर में करधनी धारण करती हैं तो नदियों में उछलती हुई सुंदर चमकीली मछलियां उनकी करधनी हैं। किनारों पर बैठे सफेद पक्षियों की कतारें नदी कामिनी की माला जैसी लग रही हैं। नदी के किनारे बने विशाल टीले कामिनी के नितंबों जैसे दिख पड़ते हैं। चैंचन मनोज्ञ शफरी रसना कलाप पर्यंत संस्थित सितांडज पंक्तिहारा नद्यो विशाल पुलिनांत नितंब बिंबा मंदम प्रयांति समदा प्रमदा इवाद्य। In this season river flow slowly like amply hived medians with waist bands and garlands. The slithering shining fish are the river's waist bands. The white birds lining its banks are its garlands, and the large sand dunes are its undulating नितंबा। पृष्ठ 71 4। वर्षा काल में पानी बरसा बरसा कर अब हल्के फुल्के हुए बादल जो चांदी शंख और कमल के समान सफेद व उजले हैं वायु के मंद झोंकों से इधर उधर छितरा रहे हैं। लगता है आकाश एक राजा हो और ये बादल राजा पर चंवर डुलाए जा रहे हों। व्योम क्वचिद्र जत शंख मृणाल गौरे सत्यक्ता
मुम्बी भृल घुत्या शतशः प्रयाते संलक्ष्यते पवन वेग चले पयोदे राजीव चामर शतैरु पविज्यमान The clouds, drained of their water, look light. They shimmer now like silver shells or white lotus, scattered here and there by the wind. They seem to be fanning with 100 soft fans. The Sky King. पृष्ठ 72-5। पिसे हुए अंजन के ढेर सा कांतिमान ये मनहर नीला आकाश, गुल दोपहरिया के लाल फूलों से आरक्त ये धरती और ये लहलहाते पके धान के खेत किस युवक के मन को उत्कंठा से भर नहीं देते। भिन्नांजन प्रचय कांति नभो मनोज्ञ बंधुक पुष्प रज सारुणिता च भूमि वप्राश्च पक्व कलमावृत भूमि भागा प्रोत्कंठयन्ति न मनो भुवि कस्ययूनः। The sky glowing like a mass of powdered collyrium, the earth scarlet with bandhuka blossoms, and the swaying grains heavy paddy fields, pierce all young hearts with passion। पृष्ठ 73-6। और ये कोविदार का वृक्ष किसके चित्त को छलनी न करेगा, जिसकी शाखाओं के अग्रभाग से मंद पवन खिलवाड़ कर रहा हो, जिस पर कोमल पत्ते व खिले फूल शोभा पाते हों, जिसमें से बहते हुए रस को भौरे चूस रहे हों। मंदा नीला कुलित चारुत राग्र शाख पुष्पोद्गम प्रचय कोमल पल्लवाग्र मत द्वैरव परिपीत मधु प्रेषक सिश्चितम विदारयति कस्य न कोविदार। एंड दिस कोविदारा ट्री with its soft leaves and its branches, teased gently by the breeze its blossom nectar, the honeybees swarming over it, it is enough to break loving hearts। पृष्ठ 74-7। आजकल सितारों के गहने पहने हुए मेघों के घूंघट को उघाड़े चंद्रमुखी चांदनी का विमल वस्त्र ओढ़े ये शरद की रात अलबेली बाला के समान दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाती है। तारागण प्रवर भूषण मोदहंती मेघावरोध परिमुक्त शशांक वक्त्रा ज्योत्सना दुकुल ममलम रजनी दधाना वृद्धि प्रत्यानुदिनम प्रमदेव बाला। द ऑटम्न नाइट ड्रैप्ड इन मून बीम्स decked with stars, its bright face unclouded, seems to be growing fuller each day like a young maiden। पृष्ठ 75-8। ऐसी नदियां लोगों को बड़ी प्यारी लगती हैं जिनकी लहरों से बत्तखें अपनी चोंच टकरा रही हैं, जिनके किनारे कदम्ब वृक्षों और सारस पक्षियों से घिरे हैं, जहां हंसों का कूजन और कमलों के पराग से जिनका जल गुलाबी हो गया है। कारंड वानन विघटित विची माला कादम्ब सारस कुलाकुल तीर देशः कुर्वन्ति हंस विरुते परितो जनस्य प्रीतिम सरोरुह रजोरुणी तास्तिन्य। Enchanting in this season are the rivers, ruffled by teal plunk, while wild geese feel the waves with their beaks. Swans glide on lotus pollen-red water, and cranes jostle on banks। पृष्ठ 76-9। ऐसी ऋतु में आंखों को प्रिय लगने वाला, ठंडी किरणों की फुहार बरसाने वाला ये चंद्रमा उन ललनाओं की काया को तो जला ही रहा होगा जिनको पति वियोग के विषैले बाणों ने बींध डाला है। नेत्रोत्सवों हृदय हारी मरीचि माल प्रहादका शिशिर सीकर वारी वर्षी पत्योर वियोग विष दग्धशर क्षतानाम चंद्रो दहत्य तितिराम तनु मग्नानाम। द मून however so cool to the eyes with its moonlight shimmer must feel poison coated to those pinning women whose lovers are far away from whom the moonbeams pierce their hearts with dart of longing। पृष्ठ 77-10।
फली हुई बालियों के बोझ से झुके धान के पौधों को कंपाता हुआ, फूलों से लदे वृक्षों को नचाता हुआ, उत्फुल्ल कमलों से भरे तालाबों की कमलनियों को छेड़ता हुआ, ये शीतल पवन युवकों के मन में एक फुरेरी छोड़ देता है। आकंपियन फल भरानत शाली जालान, आंतर्यस्त रुव्रान, कुसुमावन म्रान, उत्फुल पंकज वनाम, नलिनीम विधुन्वन यूना मन शलच्यति, प्रसंभम नभस्वान। द कूल breeze to stir passion in the young, when it plays in paddy fields bent low with the weight of grain, when it makes the blossom laden trees dance, when it teases the water lilies blooming in the ponds। पृष्ठ 78 11। मस्ती से घूमते हुए हंसों के जोड़ों से शोभायमान खिले स्वच्छ कमलों से विभूषित तालाब, जिनकी लहरें सुबह की मंद हवाओं से चंचल हो उठती हैं, सहसा हृदय को झकझोर देते हैं। सोन्माद हंस मिथुने रूप शोभितानि, स्वच्छ प्रफुल्ल कमलोत्पल भूषितानि, मंद प्रभात पवनोद्गत वीची माला, नयुत कंठयन्ति सहसा हृदयं सरांसि। द ponds resplendent with mating swans, their water surface rippled by breeze and adorned by 1,000 blooming lotus, gripped the heart with unbearable longing। पृष्ठ 79 12। इस शरद ऋतु में न तो बादलों में इंद्रधनुष की झांकी दिखाई देती है और न बिजली की झंडियां फहराती हैं, न ही बगुले अपने पंखों से आकाश को पंखा करते नजर आते हैं। मोर भी तो अब आकाश की ओर ऊंचा मुंह करके नहीं देखते। नष्टम धनुर्बल भेदो जलदोदरेषु, सौदामिनी स्फुरित नाद्य वित पताका, धुन्वंती पक्ष पवनैर्न नभो ब्लाका, पश्यन्ति नौनत मुखा गगनम मयूराः। In this season the clouds are no longer strung with rainbows, nor do they bring banners of thunder. Neither do the cranes fan the sky king. The peacocks too no longer look up to spot the clouds coming। पृष्ठ 80 13। जिन मोरों ने वर्षा ऋतु बीत जाने के कारण अब नाचना छोड़ दिया, उन्हें कामदेव भी छोड़कर उन हंसों में जा पहुंचा है जो इस शरद ऋतु में मधुर गीत गा रहे हैं। फूलों में बसने वाली शोभा भी अब कदम्ब, कुटज, अर्जुन, साल और अशोक वृक्षों से हटकर सप्तपर्णी के पेड़ों पर छा गई है। नृत्य प्रयोग रहिताय शिखनो विहाय, हंसानुपैति मदनो मधुर प्रगीतान, मुक्तवा कदम्ब कटोर्जार्जुन सर्जनेपान, सप्तच्छादनु पगता कुसुमोदगम श्री। The love god has now befriended the amorous swans, abandoning the peacocks which no longer dance. Even the glory of nature has forsaken the Kadamba, Katuja, Arjuna, Saraj and Nepa। The Saptaparani now is its favorite tree। पृष्ठ 81 14। शेफालिका के फूलों की मनोहर गंध से सुगंधित ये बाग बगीचे, जहाँ स्वस्थ पक्षियों का कलरव गूंज रहा है, जहाँ कमल नयना हिरणियां कल्लोल करती घूमती हैं, पुरुषों के दिलों में मचलाहट पैदा कर रही हैं। शेफालिका कुसुम गंध मनोहराणी, स्वस्थ स्थितांडज कुल प्रतिनादितानि, पर्यंत संस्थिति मृगी नयनोत्पलानि, प्रोत्कंठयन्तु पवनानि मनांसि पुसाम। A visit to the garden where euphalica blossoms perfume the air, the birds sing in chorus, and a flock of lotus-eyed gazelle frolic freely, fills one with thoughts of love। पृष्ठ 82 15। कहलार पद्मों और कुमुदों को बार बार छेड़ता हुआ, पत्तों पर पड़ी ओस की कणियों को गिराता हुआ और उनसे और अधिक ठंडक चुराता हुआ, ये प्रातःकालीन मंद पवन बहुत ही उत्कंठित किए देता है। कहलार पद्म कुमादानी
मुहु विधुर्वन तत्संगमा दधिक शीतलता मुपेत उत्कंठत्य तितराम पवन प्रभाते पत्रांत लगन तुहिनांबु विधूयमान. And the morning breeze too turns your mind to love as it wont only, touches padmas and kumudas, as it licks the dew of leaves, soaking in all the coolness. पृष्ठ 83-16. हरे भरे धान के खेतों से भरे ये भूभाग, जहाँ अनेक स्वस्थ गौएं चर रही हैं, हंस और सारस समूह निनाद कर रहे हैं, मनुष्यों के मन में उल्लास उत्पन्न कर रहे हैं. संपन्नशाली निचयावृत भूतलानी स्वस्थ स्थित प्रचुर गोकुल शोभितानि हंसे ससारस कुले प्रतिनादितानि सीमांतराणि जनयन्ति नृणां प्रमोदम. The heart bounds with joy when at the town outskirts you look at the rippling fields full of green paddy crop, near which herds of cow graze lazily and a flock of cranes rent the air with shrill notes while swans call melodiously. पृष्ठ 84-17. इस शरद ऋतु में हंसों की सुंदर चाल से ललनाओं की चाल मात खा गई है. श्वेत कमलों ने उनके मुखचंद्र की कांति को जीत लिया है. नील कमलों ने उन सुंदरियों की मनहर आंखों को हरा दिया है. छोटी छोटी तरंगों ने उन कामनियों की कटाक्ष युक्त भावों को चित कर दिया है. हंसर्जिता सुललिता गति रंगनानाम अंभोरु हैर विकसितेर मुख चंद्रकांति नीलोप लैर मद कालानी विलोचनानि भ्रू विभ्रमाश्च रुचिरास्त नुभिस्त तरंगे. In this season, swans glide more graciously than gracious women. The white lotus is fairer than the fair faces of lovely maidens, and the sparkle of blue lotus is more enticing than the sparkling eyes of women. Even the small ripples on the water surface pierce more than a woman's piercing glance. पृष्ठ 85-18. ललनाओं की आभूषणों भरी भुजाओं की शोभा को आज इन हरी हरी लताओं ने छीन लिया है, जो मोतियों जैसे कुसुमों के भार से झुक झुक आई हैं. कंकेली और नवमालती के सुंदर फूलों ने दांतों की आभा से खिल उठने वाली सुंदरियों की चांद सी चमकीली मुस्कान को नोच लिया है. श्यामा लता कुसुम भार नत प्रवाला स्त्रीणाम हरंती धृतभूषण बाहु कांतिम दंतावभास विशद स्मित चंद्रकांति कंकेली पुष्प रचिरा नवमालती च. द ब्लॉसम लेडन स्प्रिंग्स ऑफ द उयामा creepers are more supple now than the ornament adorned arms of lusting women. The kankali, the jasmine flowers are brighter than the woman bright smiles. पृष्ठ 86-19. आज युवतियां नवमालती के फूलों को अपनी बरसाती बादलों सी काली घुंघराली केश राशि में खोस रही हैं, और इन्होंने कानों में स्वर्ण कुंडलों की जगह तरह तरह के नील कमल संजो लिए हैं. केशानितांत घन नील विकुंजताग्रान आपूर्यन्ति वनिता नवमालती भी कर्णेषु च प्रवर कांचन कुंडलेषु नीलोत्पलानि विविधानि निवेशयन्ति. These women now deck their cloud black curling dresses with jasmine flowers. They wear a variety of blue lotuses in their ears alongside gold earring. पृष्ठ 87-20. इस ऋतु में प्रसन्न होकर स्त्रियां अपनी सुडोल छाती पर चंदन रस से रचे फूलों के हार धारण कर लेती हैं, पुष्ट गोल नितंबों पर करधनी लटका लेती हैं और कमल जैसे चरणों में रुंझुन पायल पहन लेती हैं. हारे सचंदन रसे स्तन मंडलानि श्रोणी तटम सविपुलम रसना कलापे कदाम्बुजानि कल नुपुर शेखरेश्च नार्यः प्रहष्ट
मन सौहृद्य vibhushanti. Happy in this pleasant season, women cover their shapely breasts with sandal-scented necklace. They girdle their firm shawnees with waistbands and wear ankle bells on their अंबुजा feet. पृष्ठ 88-21। आजकल की रातों में बादलों से रहित और चांद सितारों से भरा आकाश उस तालाब के समान दिखाई देता है जिसमें नीलाभ जल भरा हो। आकाश स्वयं नीला होता है जिसमें राजहंस विराजमान हो। आकाश में मानो चंद्रमा ही राजहंस है। खूब सारे कुमुद खिल रही हूँ। आकाश में तारे कुमुद समान हैं। स्फुट कुमुद चिंतानाम, राजहंसा श्रितानाम, मरकत मणिभासा वारिणा भूषितानाम, श्रेयमतिशय रूपाम व्योम त्वयाशनाम, वहति विगत मेघम चंद्र तारा व किरणम. In these cloudless nights, the sky glimmers like a pool of blue water on which the swan moon glides, and a million stars lilies sparkle. पृष्ठ 89-22। इस शरद ऋतु में सब वस्तुओं का मैलापन हट गया और उन पर निर्मलता छा गई है। कुमुदों के संग से हवाएं ठंडी होकर बह रही हैं। काले काले बरसाती बादल चले गए तो स्वच्छ दिशाएं चित्त को आकृष्ट कर रही हैं। बरसात के बीत जाने से पृथ्वी का कीचड़ सूख चला है और आकाश उज्जवल चांदनी फैलाने वाले चांद सितारों से चित्र विचित्र हो रहा है। शरदी कुमुद सांज्ञा द्वायोवो वान्ति शीता विगत जलद वृंदा दिग्विभागा मनोज्ञा विगत कुलुषमंभ शान पंगा धरित्री विमल किरण चंद्रम व्योम तारा विचित्रम. In autumn, the water is sparkling clean, swaying lilies. Cool the season breeze, the sky reveals a breathtaking horizon. The slush of the rainy months is gone. The moonlit star-studded sky enchants. पृष्ठ 90-23। चांद को भी मात देने वाले मुखड़ों वाली युवतियों ने इस ऋतु में बेहद कामातुर होकर अपना गाना बजाना भी छोड़ दिया है और कमल जैसे सुकोमल हाथ अपने प्रेमियों के हाथों में डाले चली जा रही हैं उन घरों की ओर जहां जानबूझकर खुशबूदार फूल बिछाए गए हैं। कर कमल मनोज्ञाः कांत संशक्त हस्ता वदन विजित चंद्राः काशिचदन्याय शत्रुण्य रचित कुसुम गंधी प्रायशो यान्ति वेशम प्रबल मदन हेतोत्स्तय वक्त संगीत रागाः. Ardent women with faces lovelier than the moon have given up songs of longing. Snuggling close to their lovers, they steal away towards chambers, redolent with fragrant flowers awaiting a night of love. पृष्ठ 91-24। इस शरद में अपने जवान प्रेमियों के संग आधी आधी रात रति विलास में बिता देने वाली रंगे सजे चेहरों वाली ये रमणियां अपने सखी सहेलियों में बैठकर आपस की वे सभी बातें कह डालती हैं जो उन्होंने अपने प्रेमी के साथ हंसी खुशी में की होती हैं। सुरत रस विलासा सत सखी भी समेता असंशर विनोदम सूचयन्ति प्रकामम अनुपम मुखरागा रात्रि मध्ये विनोदम शरदी तरुणकांताः सूचयन्ति प्रमोदान. After having spent off the night with their youthful lovers in passionate love making, women touch up their faces and confide in each other the details of their night's happiness. पृष्ठ 92-25। इस मौसम के प्रभात में जब सूर्य अपनी किरणें फैलाता है तो कमल सोई हुई कमल मुखी स्त्री के समान जम्भाई सा लेता हुआ जाग उठता है, परंतु उधर जब चंद्रमा अस्त होने लगता है तो कुमुदनी एक फूल बेचारी ऐसी मुरझा जाती है जैसे प्रियतमा की हंसी प्रिय के परदेश को प्रस्थान करते समय जाती रहती है। दिवसकर मयू खैबार्ध्यमान प्रभाते वर युवती मुखाभम पंकजम जृभतेद्य कुमुदमपि गतेस्यन्तं लीयते
चंद्रबिंबे हसितमेव वधूनां प्रोषितेषु प्रियेषु. During these months, when the sun appears at dawn, the sleeping Pankaja wakes up yawning like a lotus-faced woman, but wither like a woman taking leave of her lover when the moon disappears from the sky. पृष्ठ 93-26. इस समय अपने प्रियाओं से बिछड़े ये भ्रांत चित्त प्रेमी पथिक नील कमलों में अपने प्रियाओं की कजरारी आंखों का आभास पाकर मस्त हंस के कूजन में प्रियाओं की सुनहरी करधनी की झंझनाहट अनुभव करके और दोपहरिया के लाल फूलों में अपने प्रियतमाओं के होठों की लाली लक्षित करके रो उठते हैं. हसित नयन लक्ष्मी लक्षित्वो उत्पलेषु कोणित कनक कांचीम मत हंस स्वनेषु अधर रुचिर शोभानां बंधुजीवे प्रियाणां पथिकजन इदानी रोदिति भ्रांत चित्तः. At such times the departing lovers weep when they see a blue lotus dark like the beloved's eyes, when they hear a swan's call so much like the music of her anklets, when they see a बंधुका flowers red like her lower lip. पृष्ठ 94-27. शरद काल की शोभा अब चांद की छवि को छोड़कर स्त्रियों के बदनों में जा समाई है. हंसों के कलरव को त्याग कर मणि नुपुरों में जा बसी है. दोपहरिया के फूलों की लालिमा से मुक्त होकर ललनाओं के मधुर अधरों में जा छिपी है. हेमंत ऋतु के आने की सूचना सा देता शरदकाल जाने वाला है. स्त्रीणां विहाय वदनेषु शशांक लक्ष्मी काम्यं च हंस वचनं मणि नुपुरेषु बंधुक कांति मधरेषु मनोहरेषु क्वापि प्रयाति सुभगा शरदाग मश्री. In autumn, women faces are more radiant than the moon, their trickling ankle bells sweeter than the notes of a swan mating cry, their lips redder than the flaming scarlet of a बंधुका blossom. पृष्ठ 95-28. विकसित किसलय के समान मुख वाली प्रफुल्लित नीलकमल के समान आंखों वाली फूले हुए नए कास फूलों के वस्त्र धारण किए हुए कुमुदों से कांतिमती ये जो कामिनी के समान उन्मादिनी शरद ऋतु है, ये आप सबके दिलों में प्यार भर देने वाले सिद्ध हो. विकच कमल वक्त्रा फुल नीलोत्लाक्षी विकसित नवकाश श्वेत वासो वसाना कुमुद रुचिर कांति कामिनी वोन्मदेयम प्रतिदिशतु शरद वश्चेतसः प्रीतिम ग्रयाम. May this blossom faced autumn season with its lotus eyes, its raiment of white kawa flowers, its lusty lily brightness, fill your heart to the brim with love. पृष्ठ 96. ये पृष्ठ खाली है. पृष्ठ 97.